आपने ये बात तो बहुत दफ़ा सुनी होगी कि अगर एक पाँच हज़ार रुपये वाला मोबाइल काम करता है तो पचास हज़ार वाले मोबाइल क्यों लेना है इसी टॉपिक पे बात करते हैं मेरा नाम है कामरान सईद एक आम सी बात है हमने जो अपने मुआरे में बहुत दफ़ा सुनी है कि अगर पाँच हज़ार वाला मोबाइल कॉल अटेंड कर सकता है और कॉल कर सकता है तो फिर हमें पचास हज़ार रुपये वाले मोबाइल की क्या ज़रूरत है इसके अलावा कि जितनी चादर है उतना ही पैर पिलाओ ये सब पुरानी बातें हैं ये सब बुलश बातें हैं ये सब नाकामियों के तरीके हैं कि अगर कोई शख्स नाकाम हो रहा है मिसाल है कि अगर पाँच हज़ार वाला मोबाइल और पचास हज़ार वाला मोबाइल हासिल करने में फ़र्क क्या है फ़र्क तो है मेहनत का एक बंदे की ख्वाहिश है कि मैं पचास हज़ार रुपये वाला मोबाइल लूँ या पाँच लाख रुपये वाला मोबाइल लूँ तो उसको क्या करने पड़ेगा उसको एक्स्ट्रा एफ़र्ट करनी पड़ेगी उसको ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी अगर वो वैसे ही रूटीन में अपना काम करता रहेगा सुबह जाएगा शाम को आएगा और कुछ एक्स्ट्रा नहीं करेगा सीखेगा नहीं लर्न नहीं करेगा तो वो मोबाइल कैसे लेगा एक्स्ट्रा उसकी लाइफ कैसे लग्जरियस होगी हम अपनी लाइफ में चैलेंज नहीं लेते हम लोग अपने कंफर्ट जोन में रहते हैं हम लोग चाहते हैं कि जैसा चल रहा है ऐसा ही चलता रहे ना हम सीखें ना कोई चैलेंज लें और इसी तरह चलता रहे और अपनी लाइफ में ऐसे ही गुजारा करते रहें और अपनी लाइफ को ऐसे ही उसको कोसते रहें कि जी हम मोबाइल महंगा नहीं ले सकते हम अपने बच्चों को स्कूल अच्छे में नहीं भेज सकते हम अपने अप माँ बाप को खुशियाँ नहीं दे सकते क्योंकि हम खुद कम्फर्ट जोन में हैं हम कंफर्ट जोन से निकलने की कोशिश ही नहीं करते तो कंफर्ट जोन से निकलने के लिए क्या ज़रूरी है कि हम अपनी लाइफ में चैलेंज लें जब तक हम अपनी लाइफ में चैलेंज नहीं लेंगे तो आगे नहीं बढ़ सकते और ना खुद आगे बढ़ेंगे ना किसी को साथ लेके बढ़ेंगे दुनिया में बहुत सारी ऐसी मिसालें हैं कि जो पूरी फैमिली में एक ही शख्स निकला और उसने पूरी फैमिली को चेंज कर दिया बहुत सारे क्रिक्टर्स हैं आप देख लें बहुत सारे एक्टर एक्ट्रेस हैं क्रिक्टरों में बहुत सारे क्रिक्टर्स ऐसे भी हैं जो सिर्फ पूरे ख़ानदान के अंदर सिर्फ़ एक शख्स आगे निकला है और उसने अपने पूरे ख़ानदान की लाइफ को चेंज कर दिया ये कोई सादा सा है नहीं ये इतना सादा नहीं है उसने मेहनत की उसने अपना कम्फर्ट जोन तोड़ा और वो आगे बढ़ गया एक दफ़ा दो कवे हवा में ओढ़े होते हैं तो पास से एक रॉकेट गुजरा तो एक कवे ने दूसरे कवे को कहा कि क्या तुम इतना तेज़ उड़ सकते हो उसने कहा मैं भी उड़ सकता हूँ लेकिन अगर ऐसे ही मेरे पीछे भी आग लगी हो तो ये जो आग है ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है ये रिस्पॉन्सिबिलिटी क्यों ली जाए इसलिए ली जाए कि हमारे बहन भाई अच्छे स्कूलों में पढ़ सकें ये रिस्पॉन्सिबिलिटी इस वजह से ली जाए कि हमारे बच्चे अच्छे स्कूलों में जाएँ अच्छे कपड़े पहने अच्छा खाना खाएँ ये रिस्पॉन्सिबिलिटी इस वजह से ली जाए ताकि हमारे माँ बाप एक अच्छी ज़िंदगी गुजार सकें ये रिस्पॉन्सिबिलिटी इस वजह से ली जाए लेकिन हम लोग अपने कम्फ़र्ट जोन से निकलने के लिए तैयार ही नहीं है और एक और पे चैलेंज आता है बज़ दफ़ा लोग मेहनत करते हैं वो आगे निकलते हैं तो उनको एक सक्सेस एक लेवल की मिलती है वो फिर कम्फ़र्ट जोन में चले जाते हैं जो कि एक ट्रैप है आपने इस ट्रैप पर नहीं आना आपने उसमें भी मेहनत करनी है और आगे बढ़ना है और आगे बढ़ना है और आगे बढ़ना है इस तरह कर करके आप और आगे बढ़ते जाएंगे। जब भी आप रिस्पॉन्सिबिलिटी लेंगे कोई चैलेंज लेंगे तो आपके ऊपर एक प्रेशर बढ़ेगा एक कहानी सुनाता हूँ आपको एक अमीर किसान का एक अकलौता बेटा होता है वो उसको किसी भी स्कूल में भेजते हैं वो पढ़ता ही नहीं है तो मियाँ बीवी आपस में मशवरा करते हैं कहते हैं कि पास में ये एक टीचर है इसको उसके पास भेज देते हैं तो बीवी ने कहा कि वो तो बहुत सख्त है तो बाप ने कहा कि देखो कि अगर आज हम इन पर सख्ती नहीं करेंगे ख़राब हो जाएगा कुछ करने के काबिल नहीं रहेगा तो दोनों ने आपस में मशवरे के बाद अपने बेटे को उस टीचर के पास भेज दिया हॉस्टल में भेज दिया तो टीचर के पास वो बच्चा चला तो गया लाडो में घिरा हुआ था आप अंदाज़ा लगा लेंगे बहर हाल उन्होंने समझा बुझा के उसको कोई मोहब्बत के साथ उस टीचर के पास भेज दिया हॉस्टल में अब क्या हुआ कि जब वो बच्चा हॉस्टल में गया तो वो टीचर क्या करता था कि पनिशमेंट में एक चैप्टर उसको दिया कि ये आपने याद करके लिखना है अगर वो नहीं करता था तो वो उसको कहता था दो दफ़ा करो वो अगर दो दफ़ा भी नहीं लिखता था तो वो उसको कहता था कि तीन दफ़ा करो वो अगर तीन दफ़ा भी नहीं लिखता तो पांच दफ़ा करो अब वो चूँकि रहता हॉस्टल में था आइसोलेटेड था वो उसको मजबूरन करना पड़ता था लेकिन किस्सा मख्तसर के कि वो इतना उससे आजिज़ आया बच्चा अपने टीचर से इतना ज़िद्द हुआ कि वो बस ये सोचने लग गया मैं भागूँ कैसे यहाँ से अब वो जब भी उसके माँ बाप उसको हॉस्टल में मिल रहे हैं वो ये शिकायत करें तो माँ बाप उसको कहें कि चलो बच्चे को कुर्बानी तो देनी होती है अब वो कुर्बानी देते रहे वो करते रहे एक ऐसा वक्त आया कि वो बच्चा आखिर उसको को मौका मिला वो वहाँ से भागा और सीधा अपने माँ बाप के पास और अपने माँ बाप को रिक्वेस्ट की कि जी अगर मुझे आपने दोबारा स्कूल में भेजा तो मैं मर जाऊँगा मैं ख़ुदकुशी कर लूँगा अब वो इकलौता बच्चा होता है माँ बाप ने मजबूरन उसको स्कूल में उसकी मर्ज़ी के शहर में उसकी मर्ज़ी से उसको स्कूल में डाल दी अब क्या हुआ तीन या चार महीने गुजरे जब भी कोई टेस्ट आया कोई एग्ज़ाम आया वो एग्ज़ाम का जैसे ही रिज़ल्ट आया वो बच्चा गया और अपने टीचर के पैरों में घिर गया पिछले वाले टीचर के हुआ गया उसके ऊपर जैसे ही प्रेशर आया उसको चैलेंज आया वो लिखने लिखने का उसको पता ही नहीं चला वो इतना लाइक हो गया कि वो जो भी सवाल एग्ज़ाम में आता था वो उसको पहले ही पता होता था वो पाँच पाँच दफ़ा दस दस दफ़ा इतनी दफ़ा उसने रिपीट किया होता था कि उसने जब भी कोई भी एग्ज़ाम में सवाल आया तो उसको कोई मुश्किल ही नहीं हुई तो दोस्तों ये चैलेंज जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है ये बंदे का लेवल एलिवेट करने के लिए होती है उसको ऊपर उठाने के लिए होती है और हमेशा एक आप खुद सोचें कि अगर आप किसी ऑर्गेनाइजेशन में जॉब कर रहे हैं या किसी बिजनेस के मालिक हैं तो मुझे ये बताइए कि ऐसा हो सकता है कि आप सबसे टॉप वाली रिस्पॉन्सिबिलिटी सबसे नीचे वाले बंदे पे दे दें कभी भी नहीं होगा ग्रेजुअली तो हो सकता है कि आप किसी को छोटा छोटा काम सिखाते रहें और उसको आहिस्ता आहिस्ता उसका लेवल एलिवेट करते रहें यह कभी भी नहीं हो सकता कि आप एकदम से ऊपर वाली पोजीशन उठा के नीचे वाली पोजीशन के हवाले कर दें सिस्टम बर्बाद हो जाएगा दुनिया का निज़ाम नहीं चल सकता और एक बात याद रखिएगा बहरी जहाज़ सबसे सेफ़ होता है पोर्ट के ऊपर पानी के अंदर वो सेफ़ नहीं होता लेकिन क्या बहरी जहाज़ पोर्ट पे खड़े होने के लिए बना है नहीं बहरी जहाज़ पानी में चलने के लिए बना है, चाहे वो बर्बाद हो चाहे वापस आ जाए एरोप्लेन जो है वो टेक ऑफ करने के लिए होता है या रनवे पे खड़े कर होने के लिए होता है वो टेक ऑफ के लिए होता है और अगर वो अकेला वहाँ खड़ा कर रहे और सब टेक ऑफ़ कर जाएँ तो अकेला वहाँ खड़ा रह जाएगा और सब टेक ऑफ़ कर जाएंगे यही एग्ज़ाम्पल आपकी और मेरी भी है अगर हम वहीं रह रन वे खड़े तो हमारे दो यार दोस्त फैमिली वाले ये सब टेक ऑफ कर जाएंगे और एक और बात याद रखिएगा कि अपनी मुश्किल हमने खुद ही झेलनी है अपने पैर का कांटा हमने खुद ही निकालना है इन बातों पे अमल कीजिएगा आपकी लाइफ में बहुत चेंज आएगा और एक छोटी सी गुजारिश आज से अपने माँ बाप अपनी फैमिली अपने बहन भाइयों और अपने यारों दोस्तों के साथ प्यार मोहब्बत बढ़ा दीजिए इस चीज़ का भी आपको बहुत फ़ायदा होगा अस्सलाम वालेकुम